हवाई जहाज के पायलट जब किसी भी विमान में उड़ान भरने के लिए तैयार होते हैं तो वे अपने कॉकपिट में एक छोटी सी कुल्हाड़ी रखते हैं। कई देशों में ये नियम बना दिया गया है कि पायलट उड़ान भरने से पहले ये कंफर्म कर लें कि उसके कॉकपिट में कुल्हाड़ी रखी है या नहीं। अगर कॉकपिट में कुल्हाड़ी नहीं है तो फिर उस पायलट को टेक ऑफ करने से रोक दिया जाता है। दरअसल कुल्हाड़ी को विमान के कॉकपिट में इसलिए रखा जाता है कि अगर कभी विमान में आग लग जाए या शॉर्ट सर्किट की वजह से धुआं भर जाए तो ऐसी स्थिति में विमान का गेट लॉक हो जाता है। उस लॉक गेट को खोलने के लिए पायलट इसी कुल्हाड़ी का उपयोग करते हैं। इसलिए हर विमान में उड़ान भरने से पहले उसका पायलट कॉकपिट में कुल्हाड़ी जरूर रखता है। क्या आपको ये जानकारी पहले से पता थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा।